रैम्स, स्टोरेज यूनिट्स, जीपीयूज इतने महंगे हो गए, लाइक इट्स ओवर द रूफ. RAM prices for a 32 GB it's around 50,000 rupees. All because of AI. All because of AI. It's come down to AI, man. I think we have to move to cloud storage now. An individual is a filmmaker or a wedding photographer or even a podcaster जैसे अपना बिजनेस है, we have a studio here in Yes. मुलुंड. अब डेटा इतना है, स्टोर का करे. कॉल करते हैं, मेरे डीलर को कॉल किया मैंने, उसको पूछा कि यार प्राइस क्या है हार्ड डिस्क का, मेरे को 5 TB का बाय करना है, ऐसे 3-4 यूनिट चाहिए मेरे को. तो इस तरह से शॉप पे आ जाओ, मैं शॉप पे बताऊंगा. मतलब प्राइस क्या घंटे में चेंज हो रहा है, शॉप पे आके बताएगा. यू हैव टू शूट ऑल इन 4K 60 फ्रेम्स, इवन 8K में शूट करने पड़ते हैं. वेयर डू स्टोर दैट यार? तो क्लाइंट्स के रिस्पॉन्स आते नहीं जल्दी, है ना. 6 मंथ्स तक हमें वो बैकअप रखने पड़ते हैं हमारे हार्ड डिस्क में. Looking at today's market prices, should the person buy a new PC or a second-hand PC? It's quite beneficial to purchase a used PC in the current market, I believe. जहाँ पे आप 1 lakh spend कर रहे हो and you are getting 60,000 PC. Yeah. And in case if you are buying a used one, आप जहाँ पे 1 lakh spend करोगे, you will get a superior PC which costs almost 2 lakhs and above. Pre-built PC is also there. But pre-built में कैसा है कि हमको limitations मिल जाते हैं कि इतना ही टाइप का पावर सप्लाई मिलेगा, ग्राफिक्स वही लग सकता है. So at Pixframe, what all specs our PCs are there right now? Welcome back to episode 2 of Pod with Pix, where we talk about AI versus human. So Varun, last month I almost had a heart attack seeing the invoice of our storage. RAMs, storage units, GPUs इतने महंगे हो गए, like it's over the roof. What do you think about it? बहुत महंगे हो चुके हैं अभी के लिए देखे तो. RAM prices for a 32 GB it's around 50,000 rupees. Insane, man. It's too much. And people are flexing for 64 GB RAMs right now in internet. Instagram reels में देख रहा हूँ, flex कर रहे कि मेरे पास 64 GB RAMs है. And even they are selling at high prices. बहुत. Very, very high prices. Too much because all because of AI. All because of AI. It's come down to AI, man. अभी AI ने SSDs, GPUs, mainly GPU market. It's too expensive right now. नहीं, majorly RAM के बाद GPUs. Of course, GPUs RAM. में RAM is used, so and then even hard disk Yes. storage units. Too much. अभी 20 TB का हार्ड डिस्क परचेस करना हमें, I feel like I'm buying a gold jewelry. Yes. Literally. It's that kind of prices we have. And SSDs का तो पूछो ही मत. It's वो बहुत महंगे. quite expensive. SSDs are too expensive right now. It's like around, I guess, 25,000 rupees. It's around that much, I guess, or more. मैंने तो इधर से प्राइस चेक ही नहीं किया, ठीक है. बहुत टाइम हो चुके. हाँ, मैं चेक ही नहीं किया प्राइस, बट अभी जस्ट लास्ट टाइम इनवॉइस चेक किया. It's quite Quite expensive. a lot. I think we have to move to cloud storage now. Cloud But अभी storage. वो भी एक्सपेंसिव हो ही रहा है. It's quite expensive again. अभी देखेंगे तो Nvidia खुद क्लाउड गेमिंग सर्वर्स बना रहे हैं, जहाँ पे कहीं भी हम लोग रह के गेम एक्सेस कर सकते हैं अभी. Is it? Laptops, even in MacBooks we can access Nvidia now. All whichever games MacBook users desire to play, now even they can play. Wow. Due to the help of GeForce now. So Varun, if an individual is a filmmaker or a wedding photographer or even a podcaster जैसे अपना बिजनेस है, we have a studio here in Yes. मुलुंड, तो it's quite बहुत मुश्किल हो रहा है यार. अब डेटा इतना है, स्टोर का करे. वही हमारा स्टोर का करे, हमारा सर्वर भर गया है पूरा, हमारे बैकअप जो हार्ड डिस्क है वो भी फुल हो गए. वही. अभी नया लेने जाए तो भाई कॉल करते हैं, मेरे डीलर को कॉल किया मैंने, उसको पूछा कि यार प्राइस क्या है हार्ड डिस्क का, मेरे को 5 TB का बाय करना है, ऐसे 3-4 यूनिट चाहिए मेरे को. तो इस ऐसी शॉप पे आ जाओ, मैं शॉप पे बताऊंगा. मतलब प्राइस क्या घंटे में चेंज हो रहा है, शॉप पे आके बताएगा. वही आवर एवरी Yeah. आवर इट्स चेंजेस. हमारा जितने भी शूट है वो कुछ 100 GB के ऊपर ही जा रहे हैं, और हमारे पास इतना Not स्टोरेज भी नहीं. 100 GB 4K करते हैं तो 200 GB जाता है. 200 GB, For a yes. one podcast it's almost 200 GB. यस. And हमारे corporate films वो तो 500 GB plus. वो बहुत. You have to shoot all in 4K 60 frames, even 8K में शूट करने पड़ते हैं. Where do we store that यार? तो क्लाइंट्स के रिस्पॉन्स आते नहीं जल्दी, है ना. 6 मंथ्स तक हमें वो बैकअप रखने पड़ते हैं हमारे हार्ड डिस्क में. दैट्स अ पेन इन द एस, लिटरली. हमको बहुत टाइम बाद में उनको याद आता कि अरे हाँ एक ये किए थे हम लोग ने, उसका बैकअप है क्या, हमको चाहिए. हम लोग कहाँ से लेकर Even after we deliver all the backups. Yes.
उनको दे वी सबमिट ऑल द डिलीवरेबल फाइल्स बट फिर भी दे आस्क अस. Looking at today's market prices, should a person buy a new PC or a second-hand PC? What do you think right now? लोग करो सबको वो प्लास्टिक पील करना ऑफ न्यू पीसी बहुत पसंद Yes. है बट यू हैव टू ऑल्सो लुक एट द बजट है ना. बहुत लोग का बजट नहीं होता है देन दे ऑप्ट फॉर यूज्ड पीसीज Yeah. बट it's quite beneficial to purchase a used PC in the current market I believe क्योंकि प्राइस वाइज इट्स क्वाइट अफोर्डेबल. जहाँ पे आप 1 लाख स्पेंड कर रहे हो एंड यू आर गेटिंग 60,000 PC Yeah. एंड इन केस इफ यू आर बाइंग अ यूज्ड वन आप जहाँ पे 1 लाख स्पेंड करोगे यू विल गेट अ सुपीरियर PC विच कॉस्ट ऑलमोस्ट 2 lakhs एंड अबव. Yes. कभी कभी ऐसे होता है यू नो. सो इट्स क्वाइट बेनिफिशियल टू बाय अ यूज्ड PC. Even right now, even I Yeah. have a good PC. I bought a second Yes, PC. yes. It's very picky to choose a good dealer, you know. Yes. हाँ तो It has to be trusted. very from trusted, sources. very trusted. For our case, in our case, we've been buying PCs from New Delhi, है ना. तो वी हैव दैट लेवल ऑफ ट्रस्ट कि हाँ मैंने इनको पूरा फुल पेमेंट कर दिया एंड पीसी हमारे पास आएगा. वी नो दैट लेवल ऑफ ट्रस्ट वो है एंड अच्छे से चेकिंग करके ऑल बेंचमार्क्स एंड ऑल दोज थिंग्स Yes. दे रन एंड दे गिव इट टू अस. सो हमें क्या यहाँ पे आके थोड़े चेक्स करने हैं एंड फिर वी आर गुड टू गो. Yeah. वी आर गुड टू स्टार्ट द सिस्टम फॉर एडिटिंग एंड ऑल दोज थिंग्स. सो तुम्हारा पीसी कैसे चल रहा है? मेरा तो अभी के साथ सही बहुत अच्छे से जा रहा है. And- It's like too new. It's second hand, but it's too new. टू न्यू या एंड प्राइसिंग में कितना फ़र्क पड़ा? बहुत. अभी मेरे पास सबसे अच्छा पीसी है. वही प्राइसिंग में बहुत कम वैसा हो गया है. ऑलमोस्ट 40% I लेस guess, मार्केट. yeah. अभी तो उसको टाइम हो गया ना. अभी के करंट मार्केट स्टेट में क्या बोलोगे? हाउ मच डिफरेंस डू यू थिंक इट इज? It's too much gap. अभी मेरे पास देखेंगे तो प्रोसेसर कुछ Ryzen 7 9800X 3D कुछ है. It's around 50,000 right now in the market. 57,000 actually. I guess इतना कुछ होना चाहिए. लेकिन मुझे सस्ते में मिला. अच्छा है. वही प्रोसेसर है मेरा. और ऊपर से 32 GB रैम ऑफ सबसे अच्छा वाला है जी स्किल का है आई गेस. हाँ अच्छा वो रैम ले लिया वो साथ में आ गया PC वही में. और else बहुत it would अच्छा have been- है. और रिसेंटली जीपीयू भी खरीदा है ओह अच्छा. सेकंड हैंड. दैट आल्सो सेकंड हैंड. यस एंड दैट टू इट्स ब्रांड न्यू. Brand new जिसने भी condition. यूज किया वो एक साल रखा लेकिन यूज किया ही नहीं ज़्यादा. लाइक रेयरली 1 month यूज किया होगा. टू क्लीन इट इज. Oh, you see it's beneficial to buy used products. यस. है ना. Regardless it has to be from a trusted or genuine person. और किसी आपके फ्रेंड या फ्रेंड को फ्रेंड रेफरेंस आ रहा है तो that's more than trusted. यस. So now we come to the topic of refurbished. Okay. है ना. It's a good market I believe. है ना. जिसको used नहीं खरीदना है they go for refurbished. प्री बिल्ड पीसी इज आल्सो देयर. बट प्री बिल्ड में कैसा है कि हमको लिमिटेशंस मिल जाते हैं कि इतना ही टाइप का पावर सप्लाई मिलेगा. ग्राफिक्स वही लग सकता है. अगर इन फ्यूचर अगर हमको चेंज करना है कुछ भी तो नहीं हो पाएगा बिकॉज पावर सप्लाई पूरा चेंज करना होगा सब कुछ. तो उसका एडिशनल हमको कॉस्ट देखना होता है. लेकिन अगर हम लोग सेपरेट प्री लाइक हम लोग खुद से कस्टम बिल्ड करेंगे वो ज़्यादा ही अच्छा है बिकॉज वी हैव दी पावर कि अभी हम लोग 1000 वॉट्स का रखेंगे पावर सप्लाई सो दैट इन फ्यूचर हम लोग में कुछ भी जीपीयू लगाओ या कुछ भी लगाओ कुछ प्रॉब्लम आएगा ही नहीं उसके That's ऊपर. correct. That's called future proofing. यस. जो रेडीमेड में नहीं मिलता है. मिलता भी है तो भी उनके पार्ट्स ऐसे उनका OEM ऐसे होता है कि इट्स डिफिकल्ट टू रिप्लेस द पार्ट्स. यस. इट्स अ प्री बिल्ड वन तो फिर उसमें उनके ही पार्ट्स जो मैन्युफैक्चर उनके ही पार्ट्स में लगाने पड़ते हैं तो इट्स क्वाइट लिमिटेड. या. सो बेस्ट तो ये रहेगा कि खुद बिल्ड करो. इफ़ यू डोंट हैव एक्सपीरियंस कुछ एक्सपीरियंस नहीं है आपको तो आप किसी का हेल्प ले सकते हो. शॉपकीपर्स भी हेल्प करते हैं वही. जहाँ पे यू गोना बाय द PC दे हेल्प यू विद द लिस्ट ऑफ थिंग्स यू नो पुट इट. इवन देयर आर यूट्यूब चैनल्स आल्सो दैट दे कैन हेल्प यू लाइक. क्वाइट अ लॉट. बहुत सारे शॉपकीपर्स के यूट्यूब चैनल्स है. दे मेक वीडियोज ऑन सच टॉपिक्स, सच yeah. इन्फॉर्मेटिव टॉपिक्स. लाइक लाइनस टेक टिप्स इफ यू सी दे आल्सो. ही इज सो क्वाइट ओन. वो सबसे सही बंदा है टू गो फॉर द पीसी बिल्ड. स्टार्ट टू एंड तक समझा देगा कैसा बिल्ड करना है खुद से. किसी और का हेल्प नहीं, खुद से करो. वो सबसे अच्छा है. रैम से लेकर मदरबोर्ड लगाने के कैबिनेट में वो सब चीज़ सिखाएगा. So talking about pre-made PCs, the pricing is quite on the higher side of this, but the specs are on the lower side Yes. comparatively if you built it from scratch.
Yeah. or build it yourself. DIY is the best way to go, I believe. Yeah, DIY is actually always the best way. Pricing बहुत ज़्यादा डिफर करता है and you don't get the optimal output performance from that. Yes. अगर देखेंगे तो अभी जितना मुझे मालूम है एसोस के लैपटॉप्स में पीसी तो देखा नहीं होगा, पीसी नहीं देखा होगा, लेकिन लैपटॉप देखा हूँ मैं उसका 40-70 इज लाइक अराउंड 1,30,000 के अबाव या 40 के अबाव Oh. लैपटॉप्स. अगर पीसी बना देंगे तो अच्छा है. पीसी I में know. वी कैन चेंज, लैपटॉप में वी कांट चेंज एनीथिंग. जो है वो Change करते सिर्फ we can do is RAM or we can SSD. upgrade the storage. Yes, storage. That's about it we can. लेकिन पीसी यू कैन चेंज एवरीथिंग. Coming to laptops, should one buy a used laptop? What do you think? You can go for it, but you have to see. You have to check everything. Major problem तो बैटरीज में आती है. हाँ, Battery major, degrades over major. time. अभी हमको नहीं मालूम कितना यूज़ किया है, Hmm. लेकिन वो लोग बोलते हैं इतना साल पुराने हैं, लाइक 4 years ago, 4 साल चला ये लैपटॉप, लेकिन हमको नहीं मालूम कितना यूज़ किया उस सब चीज़ के ऊपर. I believe ठीक है लैपटॉप्स तो मैकबुक आई बिलीव वी कैन परचेज इट. या मैकबुक क्योंकि इट हैज़ अ गुड प्राइस टू परफॉर्मेंस रेशियो एज वेल एंड Life. उसका लाइफ भी बहुत अच्छा होता Yes. है रादर देन इफ यू सी ऑन द विंडोज साइड ऑफ द पीसीज है ना. हाँ देखे तो सही. एंड चीपर भी होता है वो. यू गेट टू बाय मैकबुक या लॉट चीपर व्हेन यू गेट इट यूज्ड है ना. अभी बहुत सारे लोग मैकबुक ही बेच रहे हैं, लेकिन वो भी इंटेल्स के चिप के साथ बहुत सारे लोग बेच रहे हैं, वो भी गुड प्राइसिंग में, और ऊपर से चल भी रहा अच्छे से वो. हम और ऊपर से जिसमें इंटेल का है इंटीग्रेशन, हम लोग उसको विंडोज बना सकते हैं. हाँ वी हैव दैट ऑप्शन. यस, सो सबसे अच्छा है वो. हाँ नहीं आई बिलीव दैट्स लैपटॉप में अगर यूज बाय करना है तो मैकबुक. मेरा खुद के पास एक मैकबुक है, डिस्प्ले गया उसका, चल रहा है उसको अभी तक. 4 इट्स M1 चिप, वो आई गेस सबसे 2020 में आया था, वो अभी तक चल रहा है, 6 साल पुराना है. परफॉर्मेंस वाइज तो इट्स एंड लाइफ वाइज इट्स Yes. क्वाइट गुड. कमिंग टू परफॉर्मेंसेस, अपना रैम का जो परफॉर्मेंस है अभी DDR6 भी आ गए हैं. What do you Yeah. think? हम्म. Compared DDR5, DDR6. यस, Benchmarks so I saw not a huge difference but pricing में तो बहुत. it's a lot almost 20% 25% of the price hike यस. in that. Coming on the topic of storage solutions, बहुत लोग हमें पूछते हैं कि how do we store our data. यस. So currently तो we have a Synology का NAS server. Yeah. ठीक है. So it's quite beneficial to have a server of your own rather than a cloud storage. है ना. Previously तो cloud storage बहुत महंगे थे, but अभी storage इतने महंगे हो गए हैं local storages. So we'll have to offer cloud storage I believe. But again that's another topic. So किसी का suppose if one has a budget of under ₹1,00,000, so I believe in this time you can get a Synology server for 30K, 25-30K, Yeah. a good speed server, and you can put in 2 hard drives of 10 TB terabytes. 10 I TBs believe. or 16 TBs. If you're buying 30,000 rupees of Synology server, which will hold, I guess, 2 hard disk, right? Yeah, we have The base one. 2 docking stations in that. Yes. Yeah, 2 docking stations. So we have right now 16 terabytes one, no? Yeah, we have Yeah. 16. Yes. Yeah, so you can buy one 16 and one 8 terabyte also at 10 terabytes, which will come under around under 1 lakh rupees. Yeah, I believe it can. But the storage of those are a little different, you know. The server storage are of NAS. They should be of NAS grade quality. Yeah. Because the servers run quite long time, every day It should be a 24/7. specific Yeah. server hard disk. Server hard disks. Yeah. So Seagate का Axios I believe. है ना? Yeah. It has quite good speeds and a very good runtime. So अगर हम लोग देखेंगे तो जिसको भी 2 terabytes खाली हार्ड डिस्क लेने का ज़्यादा करना नहीं है, तो it will cost around 10,000 rupees, but the portable one. If you're going for docking station, so उसमें 2 varieties आते हैं. एक तो normal ये computer hard disk and comes laptop hard disk. The smaller size. Yeah, the smaller size one, which is These are very internal nice. ones ना. Yeah, which you're talking internal about. hard disk. जो अपने पीसी के अंदर लगते हैं. हाँ, लैपटॉप्स के अंदर सब कुछ. Yeah, that's what we use here. या वो सबसे अच्छे, और वो स्टोरेज के लिए सबसे अच्छा है, बिकॉज स्लिम में कहीं भी रख सकते हो अच्छे से, और जगह नहीं खाएगा. Correct. और ऊपर से डॉकिंग स्टेशन खरीद लो एक अच्छा खासा. Comes under 3,000 I believe. Yeah, 4,000. 3,000 A only. good docking station, yeah.
लगाओ और काम चल जाएगा आपका। बस आपको हार्ड डिस्क देखना होगा। अगर आप सेकंड हैंड मार्केट में देख रहे हो, कंफर्मेशन लो कि वो 100% हेल्थ है, और देखो कि जिससे भी ले रहे हो वो बंदा एश्योरेंस दे रहा है, लाइक अच्छा है, एटलीस्ट ट्रस्ट कुछ सोर्स में वारंटी है। मिलनी चाहिए। हाँ, अगर कुछ मालूम नहीं है तो किसी और से पूछ लीजिए कि ये बंदा सही है कि नहीं, या Better make him send a screenshot हाँ, of the hard disk health as well, या and then purchase it. लाइक अ लाइव और अ वीडियो कि यही हार्ड डिस्क लगा हुआ है और इसी का ही That's what we do basically. We get a screenshot of the hard disk and we get to know कि hard disk अच्छा है ना, ज़्यादा यूज़ नहीं किया हुआ है, ज़्यादा राइट्स नहीं है, ज़्यादा कॉपीज नहीं है, Yes. all those things you have to check. so at Pixframe, what all specs our PCs are there right now? You are using the i9 Yeah, है ना, कौन सा 12th generation I believe. it's a 12th generation. Yeah, Hmm. it's a 12th generation, Hmm. and I guess a 3080 or 40, 3080. Yeah, 3080. 3080 white Yes. one. Yes. It's a Yes. gigabyte Vision. विजन वाला ओके. Yes. या एंड रैम तो हमने तभी लेके रखे थे, अच्छी बात हो गई. वही. और इवन क्या द लाइटिंग वन ना, आरजीबी वंस. Yes, it's ट्राइडेंट जी. Trident Z ट्राइडेंट Royale. जी सीरीज, गोल्ड सीरीज. Yes. भाई अच्छा, वो बहुत पहले बाय कर लिया था. इट्स क्वाइट इन्वेस्टमेंट. इट्स अ वर्थवहाइल इन्वेस्टमेंट आई Yes, बिलीव. एंड and दैट it's- वाज आल्सो परचेस्ड एज अ यूज्ड पीसी. Yeah. It was fairly new. I think hardly 1 year old, but we got a very good deal in this. Yes. In the Too PC. nice. Yeah. And I guess we have a new PC, a white build PC, right? It's a Ryzen 9. Ryzen 9. I guess which gen? I think it's 7th gen. नहीं sorry 7th gen नहीं आया. हाँ, नहीं है. 7000 series ऐसे बोलना चाहिए उसमें. So I think it's a Ryzen 9 with the 7th gen series I believe. I guess the X3D, 7000 series. the X3D one, no? X31. Yes. Yes. And I guess we still have the same RAM sticks of the Trident Z Royale. We have a family of Trident Z Royale. Coming to our storage part, we have Synology server. Yeah. You know, and we have 16 plus 16 TB of storage, Mm-hmm. which is almost full. Yeah. And we also use docking stations, जैसे Varun said in the previous session. We have around, I guess. 10-15 hard disks we have laying around, Yeah. 2 TBs. जैसे we have current projects going on, we swap the hard disks. अगर we have to like एकदम urgently चाहिए हमें, like right in front of our hand, तो फिर हम swap कर लेते हैं hard disk अपना. वही We transfer the data and easy हो जाता है हमारे लिए. वही सबसे easy है. क्योंकि in PCs there's a limited slot of hard disks we can attach. Yeah. So this is the best way we store our data. और Our podcasting content, which is back and forth, we need it. The next day we don't need it. So Yeah. we copy data and like after 6 months we delete all the data also, no? yeah, we So don't. that we at least have some space. Yeah, But बाद में आते लोग बोलते कि है क्या? You always give them notice कि 6 months. 6 months, हाँ. not even 6 months. We keep it for around 90 days only. Around 90 3 days? months only. Yes. Okay. But safety side के लिए अगर जगह है तो we keep it. Yeah. If we don't have the storage, we have to delete it anyways. Yeah. You know. So the bottom line is, at the current market state which we are in, one shouldn't wait to buy a used or new PC. you know. Yes. New PC तो खैर अभी तो price बढ़ने ही वाला है. बहुत बढ़ने वाला है. In the near future, it is gonna go up Yes. and up and up, not down. है ना? Yeah. तो I what do you guess think? max 2 to 3 years you will not see price अभी drop. वरुण ने तो PC ले लिया है खुद का, है ना? Yes. And at a very good price. But I would suggest कि यार और late मत करना. जिसको भी PC buy करना है, do it right away. If you get a used one, a good deal. Yes. Especially if you get a good price on it, get a good deal on it. Trusted sources. Trusted sources is very Yeah. important. And It's the main thing. और देखो जो भी बजट में आ रहा है, जो भी ले लो. अगर नए प्राइसिंग में कुछ कंपोनेंट भी चाहिए, पार्ट्स, पीसी पार्ट्स, प्राइसिंग इज गुड, बाय इट. अदरवाइज चेक फॉर द यूज्ड मार्केट. you get a good sale, you know. Yes. There are good sale days. यूज्ड coming मार्केट इज couple of एक्चुअली months, ऑलवेज द yes. बेस्ट. Yes. ठीक है, so we've concluded all the topics. ठीक है, so we have concluded all the topics, I believe. Yeah. See you in the next episode of AI versus Human, guys. Yes.